यदि आप बहुत जोर से छींकते हैं तो आप अपने पसली में फ्रैक्चर कर सकते हैं। यदि आप एक छींक को रोकने की कोशिश करते हैं तो अपने सिर या गर्दन के रक्त वाहिका को तोड़ सकते हैं, जिससे आपकी मृत्यु भी हो सकती है। सोमवार एक ऐसा दिन है जब सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक आता है। इसका कारण छुट्टी के बाद काम करने के ज़्यादा तनाव होता है। गाइस, यह जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में।